दोस्तों यहाँ पर एक लड़की जंगल में फंस जाती है जो कि एक मिलिट्री जवान होती है, जिसकी वजह से रात होने से पहले इसको अपने लिए घर, फिर ये प्लास्टिक के रस्सी को पेड़ में लपेटने लगती है। फिर यह गोलाकार आकृति से बनी हुई प्लास्टिक को पेड़ में लपेटने लगती है। रस्सी की सहायता से कुछ ऐसा चीज बनाती है जिसे देख आपके भी होश उड़ जाएंगे। शुरू में तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, बट लास्ट में जो चीज बनाती है देख मैं भी हैरान होगा। आप केवल कुछ देर रुक जाओ, आपको खुद पता चल जाएगा। अगर आपको पता है कि क्या बना रही है तो कमेंट करके जरूर बताएं। नहीं तो चलिए मैं बताइए। उससे पहले आप भी अपने माँ से प्यार करते हैं तो एक लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। फाइनली यह लड़की अपने टैलेंट से सुंदर सा दिखने वाला प्लास्टिक घर बना देती है।